इनको बैक पेन था 4 महीने से, और हमने सिर्फ एक ही सीटिंग बताई थी, एक ही सीटिंग में आपका क्लियर हो जाएगा, क्योंकि हमें पूरा भरोसा था कि एक ही सीटिंग में ही ठीक हो जाएंगे। तो आपको अब कैसा लग रहा है? पूरा हल्का, पूरा अच्छा हो गया, पूरा अच्छा हो गया। कितने साल से परेशान थे? साल का मतलब सर मैं 4 महीना से 4 महीने से परेशान थे। जब दर्द हुआ रहा तो उस टाइम में हम कुछ कर नहीं पा रहे थे। अब जरा जो भी चीज़ है उठ के बैठ के जैसे भी करके दिखाओ। अब नहीं, हम तो ऐसे उठा नहीं पा रहे थे। अभी पूरा खिल रहा है, अभी खिल रहा है। हाँ, खिंच रहा। अंदर बाहर दौड़ के आओ, दौड़ कर आओ पूरे में। आओ, आइए, बैठो, 1 मिनट बैठिए, बैठो, 1 मिनट बैठिए। ठीक है, और आप कैसा लग रहा है? ठीक है, ठीक लग रहा है। ठीक है।